शेख फौजान फौजानफुल्ला से सवाल हुआ आप फजीलत शेख की क्या राय हैं उस शख्स के बारे में जो दलील पकड़ता है कि इमाम हकमरान की इजाज़त की ज़रूरत नहीं है जिहाद के लिए किस चीज़ से दलील पकड़ता है अबू बशीर और रौदिया के किस्से से कि आपको पकड़ के वापस जो है लौटा दिया गया तो आपने अपने तौर पर शुरू कर दिया था इसके जवाब में शेख फरमाते हैं अबू बशीर रौदिया जो हैं वो इमाम के मुसलमान हुक्मरान के तो कब्जे में नहीं थे अबू बसीर और काफिरों के और उनकी रियासत के तहत थे उनके कब्जे में थे और वो चाहते थे इससे ख़ुलासी हासिल करना इससे छुटकारा हासिल करना अपने आप को बचाना काफिरों से तो वो रसोल सल्हलम की वलायत के तहत नहीं थे उस वक्त रसोल सल्हलम ने तो जो अहद किया था माहे के बमूजब उन्हें वापस लौटा दिया था उस के जरिये जो सलाह की गई थी सलाहिया जो कुछ माजरा हुआ था उसके तहत वापस लौटा दिया था और उसमें ये लिखा था कि जो मुसलमानों की तरफ आ जाए तो उसे काफिरों के वापस लौटा दिया जाएगा तो वसल्लम ने इस माहिदे से वफा की और वापस लौटा दिया उन्हें साथ ही रसूल सल्ला वे अल्लाह पर तोल और भरोसा किया और ये पुख्ता यकन रखा कि बिलाशुबा अल्लाह तरीब उनके लिए कोई ना कोई छुटकारे की सबीर और रास्ता निकलने का पैदा फरमा देगा जो नाचा अबू बसी रौजिया जो हैं वो काफिरों के हुकूमत के तहत थे उस वक्त और चाहते थे उनसे छुटकारा हासिल करना मुसलमानों के रियासत में नहीं थे और वो काफिरों के कब्जे में थे मुसलमानों के वली के कब्जे में नहीं थे